السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کو خوش آمدید کہتا ہوں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس کورس میں جس کا نام ہے قرآن سے 40 اسباق الحمدللہ ہم نے 10 ایپیسوڈز ہمارے مکمل کیے جس میں کئی موضوعات پر قرآن مجید سے متعلق کئی موضوعات پر جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا ہے اس کے تعلق سے میں نے اور آپ نے بات کی ہے انشاءاللہ آج سے کنٹینیو کچھ دن ہم لوگ انبیاء کرام کے تعلق سے بات کریں گے یعنی ان انبیاء کرام کا ذکر جن کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جن کا ذکر کیا ہے جن کے واقعات کو ذکر کیا ہے ان کے تعلق سے چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا ویسے میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارا قصص الانبیاء کی جو سیریز ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی امید کرتا ہوں اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوا ہوگا اب سے انشاءاللہ یہ جو ایپیسوڈز ہمارے ہوں گے اس میں مختصراً میں بات کروں گا کیونکہ اس میں ہم نے تفصیلی گفتگو کی تھی ہمارے ان ایپیسوڈز میں قصص الانبیاء کے لہذا یہاں پر ہم جو ہے مختصراً انبیاء اکرام کے حالات زندگی دیکھیں گے اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ اس سے حاصل ہونے والے چند فوائد کا تذکرہ کریں گے تو آئیے شروع کرتے ہیں اس روئے زمین پر سب سے پہلی مخلوق جس کو اللہ رب العالمین نے بسایا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے ہاں سب سے پہلا انسان جس کو اللہ رب العالمین نے اس روئے زمین پر بسایا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے جن کو اللہ رب العالمین نے آسمان سے اتارا زمین پر اور زمین میں رہنے کا انہیں حکم دیا اور اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے قبل فرشتوں کے سامنے اس کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا تھا سورۃ البقرہ آیت نمبر 30 میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً کہ اللہ رب العالمین نے فرشتوں سے کہا کہ میں اپنا زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں یعنی میں اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں فرشتوں نے کہا کہ قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء اللہ رب العالمین تو زمین میں ایسی مخلوق کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے جو زمین میں خون ریزی کریں خون بہائے گی ایسی مخلوق کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے دیکھیے اس کے تعلق سے ہم لوگ مزید بات کریں گے سب سے پہلے یہ جو جملہ تھا اللہ رب العالمین نے جو فرشتوں سے کہا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں اسی طرح کی ایک اور بات اللہ رب العالمین نے جو ہے سورۃ الانعام میں ذکر کی سورۃ الانعام آیت نمبر 165 اللہ رب العالمین نے اس طرح سے ذکر کیا هو الذي جعلكم خلائف في الارض وہی ذات ہے جس نے تم کو زمین میں اپنا جانشین بنایا اسی طرح اسی موضوع کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک اور جگہ سورۃ النمل آیت نمبر 62 میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اور کہا ویجعلکم خلفاء الارض کہ اللہ رب العالمین وہ ہے جو تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے لہذا اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو زمین کا خلیفہ بنایا ہے خلیفہ یعنی اس معنی میں نا کہ ایسی نسل جو ایک کے بعد دوسری آئے گی یعنی ہماری نسل ایک کے بعد ایک آتی جا رہی ہے نا پہلے ہمارے باپ دادا تھے پھر ان کے والدین پھر ان کے والدین پھر ان کے والدین وہ پورا حضرت آدم علیہ السلام تک سلسلہ گیا لہذا یہ جو نسل در نسل جو ہے اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں ایسی قوم کو پیدا کرنا چاہتا ہوں تو فرشتوں نے اس بات کا ذکر کیا قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء اللہ رب العالمین تو زمین میں ایسی مخلوق کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے جو زمین میں فساد پھیلائے خون ریزی کرے خون بہائے ایسی مخلوق کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ اور اللہ تعالیٰ کہ تیری تسبیح پاکی بیان کرنے کے لیے تو ہم ہیں نا
फरिश्तों ने कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को जवाब दिया कि जो है इन्नी आलमु मा ला तालमुन, मैं जो जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। ये जो बात फरिश्तों ने कही थी ना हज़रत अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला तो ज़मीन में क्यों ऐसी मखलूक को पैदा करना चाहता है जो ज़मीन में खून बहाएगी, इसी तरह से फसाद फैलाएगी, तो अलैहिम ने ये बात कही है कि ये फरिश्तों ने एतराज़ नहीं किया था, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत जानना चाहिए थी कि अल्लाह ताला ज़मीन में जो है ऐसी मखलूक क्यों पैदा करना चाहता है। चूँकि आप देखते हैं हमारे यहाँ भी बातों बातों में इस तरह की चीज़ें होती है कि इंसान किसी चीज़ की बुराई को बयान करके उसकी हिकमत को जानना चाहता है कि भाई ये आप कर क्यों रहे हो, आपका यहाँ पर नुकसान है उसके बावजूद आप क्यों कर रहे हो, फ़लाँ चीज़ यहाँ पर है इसके बावजूद आप क्यों कर रहे हो। तो हमारी दुनियावी मामला है, लिहाजा फरिश्तों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से उस हिकमत को जानने के लिए कि अल्लाह ताला ज़मीन में मखलूक को क्यों पैदा करना चाहता है, इंसान को क्यों पैदा करना चाहता है, इस हिकमत को जानने के लिए फरिश्तों ने ये बात कही थी कि ज़मीन में जो है वो लोग फसाद मचाएँगे और खून बहाएंगे। एक कौल के मुताबिक बात यह है कि फरिश्तों ने ये बात इस बुनियाद पर कही ना कि इंसानों से पहले इस दुनिया में जिन्नात आबाद थे, और बनी इसराइली रिवायतों के मुताबिक इंसान की पैदाइश से 2000 साल पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया में जिन्नों को आबाद किया था, जिन्नों ने फसाद मचाया, खून मचा जो है खून बहाया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें जज़ीरों की तरफ भगा दिया फरिश्तों के ज़रिए से, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को जो है इस ज़मीन में बसाया। और बाज़ जो है मुफस्सिरीन का ये कहना है कि शायद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को ख़ास तौर पर इंसान की तबीयत का इल्म दे दिया था कि फरिश्ते ये जानते थे कि इंसान की तबीयत में है फसाद मचाना, खून बहाना, ये उनकी तबीयत में है, हाँ ये उनके अंदर वदीयत कर दी गई है, लिहाजा ये बात फरिश्ते जानते थे, इसीलिए फरिश्तों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने इस बात का जिक्र किया कि तू ज़मीन पर ऐसी मखलूक क्यों पैदा करना चाहता है जो फसाद मचाएगी, खून बहाएगी, क्योंकि फरिश्तों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस इल्म को डाल दिया था कि इंसान ऐसे करेंगे, लिहाजा फरिश्तों ने जो है अपना शुभे का इज़हार किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा इन्नी आलमु मा ला तालमुन, मैं जो जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, तुम्हें इसकी हिकमत नहीं पता, हाँ तुम्हें इसकी हिकमत बालिगा को तुम लोग नहीं जानते, लिहाजा ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की। अल्लाह ताला ने सूरतुल हिज्र आयत नंबर 28 में फरमाया वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी खालिकुन बशरन मिन सलसालिन मिन हमइन मसनून, कि जब तेरे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं एक इंसान को काली और सड़ी हुई खनखनाती मिट्टी से पैदा करने वाला हूँ, हाँ मिट्टी से मैं पैदा करने वाला हूँ, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है इंसान को मिट्टी से पैदा किया। इसी तरह एक और रिवायत के मुताबिक जो सुनन तिर्मिज़ी की है, हदीस नंबर 2955 सही रिवायत है 2955, अल्लाह रब्बुल आलमीन हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इन अल्लाह खलक आदम मिन क़ब्ज़त क़ब्ज़हा मिन जमीअल अर्ध, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हज़रत आदम अलैहि सलाम को पैदा किया ना तो तमाम ज़मीन से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मिट्टी ली, तमाम ज़मीन से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन के हर हिस्से से जो है मुट्ठी भर के मिट्टी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ली और उससे हज़रत आदम अलैहि सलाम को पैदा किया, चुनांचे इनकी औलाद में भी मिट्टी की मुनासिबत से अल्लाह के नबी हज़रत अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इसी वजह से इंसान के अंदर भी उस मिट्टी की मुनासिबत से लोग हैं, जैसे मिट्टी कुछ काली होती है, कुछ लाल होती है ना, तो इस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फजा मिनहुमुल अहमर व अबयद व अस्वद, कि उनमें से जो है मिट्टी की मुनासिबत से कोई लाल रंग का है, कोई काला है, कोई गोरा है, यानी उसी एतबार से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को बनाया और जो है इंसान की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस तरह से तख्लीक की। उसके बाद आपको पता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ढांचा बनाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वैसे ही छोड़े रखा जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरादा किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चाहा। अल्लाह ताला ने फरमाया हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 6649 और 2611, यानी आप अगर फुआद अब्दुल बाकी के नुस्खे के एतबार से देखेंगे तो 2611 वरना 6649 की रिवायत है सही मुस्लिम की। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लम्मा सव्वर अल्लाहु आदम फिल जन्नति तरकहु मा शा अल्लाहु अन यतरकहु, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ढांचे को बनाया, आपके स्टैचू को बनाया और आपके ढांचे को जब बनाया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत में उसको वैसे ही छोड़ दिया जब तक के चाहा,
जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चाहा उसको वैसे ही छोड़ दिया। और जब शैतान उसके पास से गुजरा और शैतान ने जब उसको देखा, उसका पैर जब शैतान का उसको लगा और उसने देखा कि ये खोखला है अंदर से, तो शैतान समझ गया कि ये अपने ऊपर काबू नहीं रख पाएगा। अल्लाह ताला एक ऐसी मखलूक बना रहा है जो अपने ऊपर काबू नहीं रख पाएगी वो मखलूक। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुद कुरान मजीद में आले इमरान आयत नंबर 59 में इस बात का जिक्र करते हुए फरमाया, इन मसल ईसा इंदल्लाह कमसल आदम खलकहु मिन तुराब थुम्म क़ाल लहु कुन फयकून। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मिसाल हूबहू, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल हूबहू हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरह है। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको मिट्टी से बना करके कह दिया हो जा, तो वो हो गए। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके ढांचे को बनाया, आपकी शक्लो सूरत को बनाया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को के मुकम्मल ढांचे को बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कुन हो जा, तो वो हो गई। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसमें जो है अपनी रूह फूंक दी, जिसका जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो है हदीस में किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस से कहते हैं कि लम्मा खलकल्लाहु आदम व नफख फीहि रूह अतसा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूंकी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई, तो उन्होंने जो है अल्हम्दुलिल्लाह कहा, फहमिदल्लाह बिइज़्निही फ़क़ाल लहु रब्बुहु यरहमुकल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यरहमुकल्लाह कहा और फरमाया कि ऐ आदम, वो पूरा वाक़या जो आपने क़िससुल अंबिया में सुना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जाओ फला फरिश्तों की जमात के पास, वो तुम्हें सलाम करेगी और उनका जवाब सुनना, जो वो जवाब देंगे वही तुम्हारी जो है उम्मत का जवाब होगा। और इस तरह से ये पूरी रिवायत जो है हज़रत अल्लाह के नबी सल्लम ने जिक्र की, जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का भी जिक्र है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से उनकी पुश्त से जब उनकी औलादों को निकाला तो उसमें एक मुनव्वर चेहरे वाले थे। हज़रत आदम ने पूछा कि ये कौन है, फरिश्तों ने कहा ये दाऊद है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फिर अपनी उम्र के 60 साल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दे दिए और फिर हज़रत कहा कि जो है मेरी उम्र में से 60 साल की उम्र मेरे बेटे दाऊद को दे दी जाए, लिहाजा वो उम्र हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दे दी गई। अब इसके बाद मज़ीद तफसील इंशाल्लाह आगे हम लोग देखेंगे। तो ये जो रिवायत मैंने आपके सामने पढ़ी है, ये रिवायत जो है सुनन तिर्मिज़ी की है, हदीस नंबर 3368 अल्लामा अल्बानी ने इस रिवायत को सही करार दिया है। उसके बाद जब हज़रत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से हज़रत आदम की औलादों को निकाल दिया तो अल्लाह ताला ने उनसे एक अहद लिया, जिसको अहद अलस कहा जाता है, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल आराफ़ 172 हदीस सूरतुल आराफ़ आयत नंबर 172 में खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया। और अल्लाह ताला ने फरमाया, वइज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम वअशहदहुम अला अन्फुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन कुन्ना अन हाज़ा ग़ाफ़िलीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से उनकी औलादों को निकाला तो उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक अहद लिया। क्या अहद लिया? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो तमाम ने बैक आवाज होकर के कहा, क़ालू बला, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तू ही हमारा रब है, हाँ शहीदना, और हम इस बात की गवाही देते हैं। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, तक़ूलू यौमल क़ियामति इन कुन्ना हाज़ा ग़ाफ़िलीन, के सब ने जवाब दिया कि हम गवाह बनते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन कुन्ना अन हाज़ा ग़ाफ़िलीन, कि ये जो वादा है, ये जो अहद है, अल्लाह ताला ने इसलिए लिया कि कहीं क़यामत के दिन तुम ये ना कहो कि हमें जो है ये पता नहीं था या हम इससे जो है गाफिल थे। लिहाजा ये अहद अलस्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से लिया, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से आपसे जो है उन औलादों को निकाला। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, तो आपकी शक्ल व सूरत और आपकी कदोकामत क्या थी, जिसका जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सही बुखारी हदीस नंबर 3326 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। हज़रत अबू हुरैरा रावी हदीस से कहते हैं, लम्मा खलकल्लाहु आदम व तूलुहु 60 ज़िरअन, कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो आपकी हाइट पता है कितनी थी? 60 हाथ, 60 हैंड, यानी 60 हाथ आपकी लंबाई थी। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि फरिश्तों की फला जमात के पास जाओ, उनको सलाम करो, वो जो जवाब देंगे वही आपकी उम्मत का जवाब होगा। और आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फकुल्लु मन यदखुलुल जन्नता अला सूरति आदम फलम यज़िल खल्क यनकुसु हत्तल आन, कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जन्नत में जो लोग दाखिल होंगे ना, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल व शबाहत के होंगे, और उसके बाद जो है लोगों की कद जो है छोटी होते हुए
आ रही है अब तक, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के अब तक जो है लोगों के कद छोटे होते आ रहे हैं। इसी तरह से एक और रिवायत है जो जो है सुना नबी दाऊद की, हदीस नंबर 1047 सही रिवायत है। हज़रत औस बिन औस कहते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना मिन अफ़ज़ली अय्यामिकुम यौमल जुमा, कि उन्होंने फरमाया कि तुम में सबसे अफजल दिन, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है। क्यों? फ़ीही खुलिक़ आदम, कि जुमा के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक किस दिन हुई? जुमा के दिन हुई। वफ़ी ही कुबिदा, और जो है जुमा ही के दिन जो है उनकी रूह कब्ज़ की गई। वफ़ी ही नफ़खतु, जुमा ही के दिन जो है सूर में फूंक मारा जाएगा। वफ़ी ही सईक़तु, और जुमा के दिन ही चीख होगी। इसी तरह से एक और रिवायत जो सुनन तिर्मिज़ी की है, हदीस नंबर 488, ये भी सही रिवायत है। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरु यौमिन तलअत फीहि शम्सु यौमुल जुमा, कि तुम्हारे दिनों में जिस पर सूरज तुलू होता है सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है। और आगे फरमाया फ़ीही खुलिक़ आदम, जिस दिन आदम को पैदा किया गया। वफ़ीही उदखिलल जन्ना, और उसी दिन जन्नत में दाखिल किया गया। वफ़ीही उख़रिज मिन्हा, उसी दिन जन्नत से निकाला गया। वला तक़ूमु सातु इल्ला यौमिल जुमा, हज़रत आदम क़यामत कायम नहीं होगी मगर जुमा ही के दिन। तो देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हज़रत आदम को पैदा किया, 60 हाथ आप लंबे थे, और इसी तरह जो लोग जन्नत में दाखिल होंगे इसी कद व कामत के होंगे, हज़रत आदम ही की शक्ल व सूरत पर होंगे। लेकिन उसके बाद से जो है हमारी उम्रें हमारा कद छोटा होता हुआ आ रहा है। इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन पैदा किया गया, आपको जुमा ही के दिन जो है आपकी रूह कब्ज़ की गई, जुमा के दिन ही जो है सूर फूका जाएगा और जुमा के दिन ही चीख होगी। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन पैदा किया गया, जन्नत में भी जुमा के दिन दाखिल किया गया, जन्नत में से जुमा ही के दिन निकाला गया। और वला तक़ूमु सातु इल्ला यौमिल जुमा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत भी जुमा ही के दिन जो है कायम होगी। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सूर फूकने का, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूकने का जिक्र है, उसका सूरतुल हिज्र आयत नंबर 29 में अल्लाह ताला ने जिक्र किया फ़ैदा सव्वैतुहु फ़नफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़अ लहु साजिदीन। तो जब मैं इसे पूरा बना चुकूँ, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों से कहा कि जब मैं इसे पूरा बना दूँ, इसमें अपनी रूह फूंक दूँ, तो तुम जो है इसके लिए सजदा करना, तुम सब के सब जो है इसके लिए सजदे में गिर पड़ना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल हिज्र आयत नंबर 29 में इस बात का हुक्म दिया। और देखिए अभी यहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन शर्फ बख्शेगा, फरिश्तों से कहेगा कि आप सजदा करो, ये मशहूर वाक्य आप सब जानते हैं, आपने क़िससुल अंबिया में इसको तफसील से सुना है। मैं बस शॉर्ट शॉर्ट में आपको जिक्र करता जा रहा हूं, इंशाल्लाह फिर हम लोग आगे जाकर के जो है इससे हासिल होने वाले फवाइद का भी जिक्र करेंगे। तो सूरतुल बकरा आयत नंबर 31-34 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसी वाक्य का जिक्र किया वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा थुम्मा अरदहुम अलल मलाइकाति फक़ाल अंबिउनी बिअस्माई हाउला इन कुंतुम सादिकीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब मुकम्मल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बना दिया, अब फरिश्तों के सामने ने उसकी हिकमत का इजहार करना था कि भाई हमने इंसान को, अल्लाह ताला ने इंसान को क्यों बनाया है। तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने उन चीज़ों को पेश किया और फरमाया कि इन चीज़ों के नाम बताओ। पहले तो फरिश्तों से कहा कि भाई इन चीज़ों के नाम बताओ, फरिश्तों ने कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन तूने जितना इल्म दिया हम तो सिर्फ उतना ही जानते हैं। फिर उन लोगों ने जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह बयान की और अल्लाह की तारीफ बयान की, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत आदम को हुक्म दिया قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم, क्या आदम आप इन तमाम चीज़ों के नाम बताओ। फलम्मा अम्बाहुम बिअस्माइहिम, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन तमाम चीज़ों के नाम बता दिए। क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी ग़ैबुन अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ध, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि फरिश्तों को कि क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं ज़मीन व आसमान के गैब को जानने वाला हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जो है ज़मीन व आसमान के गैब को जानने वाला है, अल्लाह ताला सब कुछ जानता है, जो तुम ज़ाहिर करते हो जो तुम छुपाते हो। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत फरिश्तों के सामने इस बात का जिक्र कर दिया, फरिश्तों को ये बात बता दी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्त इंसानों को ऐसे ही पैदा नहीं किया, एक मकसद के खातिर पैदा किया है, एक अजीम मकसद इंसानों की पैदाइश का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखा है। लिहाजा बात यह है कि क्या मैं और आप अपने मकसद को याद रख रहे हैं या नहीं। मुझे लगता है हम अपने मकसद को भूल चुके हैं। आज इंशाल्लाह आगे के जब हम फवाइद और दुरुस्त इबर देखेंगे उसमें कुछ बातें इसके ताल्लुक से भी हम लोग देखेंगे। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात का इजहार फरिश्तों के सामने कर दिया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को हुक्म दिया सूरतुल बकरा आयत नंबर 34 से कि उसजुदू लिआदम, कि वइज़ क़ाला लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम आदम को सजदा करो,
और इब्लीस को भी हुक्म दिया कि तुम आदम को सजदा करो। तमाम फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, इब्लीस ने सजदा नहीं किया, उसने इनकार किया, वस्तकबरा इस्तकबार किया, तकब्बुर किया, वकाना मिनल काफिरीन और काफिरों में से हो गया। इसी को तफसील से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल आराफ आयत नंबर 11 to 25 यानी 11 to 25 आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया, फरमाया वलकद खलकनाकुम थुम्मा सवरनाकुम थुम्मा कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इब्लीस लम यकुम मिनस साजिदीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत आदम सलाम को पैदा किया और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो तमाम फरिश्तों ने किया सिवाय इब्लीस के, वो सजदा करने वालों में से नहीं हुआ। قال ما منعك الا تسجد اذا امرتك, अल्लाह रब العالمین ने फरिश्तों इब्लीस से पूछा कि किस चीज़ ने तुझे सजदा करने से रोका, قال انا خير من, तो इब्लीस ने कहा कि मैं तो इससे बेहतर हूँ इंसान से, इंसान को तो मुझे सजदा करवा रहा है लेकिन मैं तो इंसान से बेहतर हूँ, خلقتني من نار وخلقته من طين, कि अल्लाह ताला तूने मुझे आग से पैदा किया है, आदम को मिट्टी से पैदा किया, लिहाजा मैं क्यों उसको सजदा करूँ। हालांकि ये उसका आर्ग्यूमेंट सही नहीं था, है ना, दुनियावी एतबार से भी अगर हम देखेंगे तो मिट्टी आग से कई ज़्यादा बेहतर है, सिफात के एतबार से, खसूसियात के एतबार से, हर एतबार से, क्योंकि आग का काम जलाना है, मिट्टी का काम नशोनुमा देना है, है ना, आग तकलीफ़ देने का काम करती है, मिट्टी राहत पहुंचाने का काम करती है। बेशुमार फवाइद अहले इल्म ने गिनाए हैं मिट्टी और आग के दरमियान में फ़र्क, कि आग हर एतबार से, मिट्टी जो है हर एतबार से आग से बेहतर है, लिहाजा इसने जो है शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा कि मैं उससे बेहतर हूँ क्योंकि तूने मुझे आग से पैदा किया उसे मिट्टी से, लिहाजा शैतान ने इनकार किया, सजदा नहीं किया, जिसका नतीजा ये है कि वो आज भी इस बात पर अफसोस करता है। आपको पता है सही मुस्लिम की रिवायत है हदीस नंबर 81, सही मुस्लिम हदीस नंबर 81, हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं इज़ा क़रा इब्न आदमा सजदतन फसजदा फ़इतज़ला शैतानु यबकी व यकूलु, कि जब बनी आदम जो है कुरान में सजदे वाली आयत पर पहुंचता है, सजदे वाली आयत पढ़ करके जब वो सजदा करता है, जब वो सजदा करता है तो शैतान अकेले में जाता है और रोता है, शैतान अकेले में जाकर के रोता है और क्या कहता है कि वैला इब्न आदम उमिरा बिसुजूदी फसजदा फलहुल जन्ना, के ऐ आदम की औलाद को सजदे का हुक्म दिया गया और वो सजदा करता है तो उसके लिए जन्नत है। क्या कहता है शैतान अकेले में जा करके, जब हम कुरान पढ़ते हैं ना तो 90 पारे से हम जो है सजदे वाली आयतों की इब्तिदा होती है, है ना, उसके बाद फिर कंटिन्यू 14-15 सजदे कुरान मजीद में आते हैं, लिहाजा इंसान जब सजदा करता है तो फरिश्ता शैतान जो है अकेले में जा करके रोता है और रो करके कहता है उमिरा इब्न आदम अब सुजूदी फसजदतन फलहुल जन्ना, कि इब्न आदम को सजदे का हुक्म दिया गया लिहाजा वो सजदा करता है उसके लिए जन्नत है। وامر بالسجود وامرت بالسجود فابيت فلي النار, और अकेले में कहता है कि मुझे जो है सजदे का हुक्म दिया गया, मैंने इनकार कर दिया तो मेरे लिए जहन्नम है, ये कह करके जो है शैतान रोता है। लिहाजा हमें ये बात समझनी चाहिए कि जब कभी कुरान मजीद में सजदा है ना, ज़रूर भी ज़रूर कीजिए, जिससे शैतान जलील व ख़ार होता है। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने तकब्बुर किया ना तो आप क़यामत तक के लिए उसके लिए सिर्फ ज़िल्लत और रुसवाई है, इसीलिए उसको हम जब भी कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजीम से, धुतकारे हुए, मरदूद करार दिए हुए शैतान से। लिहाजा हमें जो है ज़रूर भी ज़रूर सजदा करना चाहिए। जब शैतान ने ये देखा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे जन्नत से निकाल दिया, उसे मरदूद करार दिया, यानी आदम अलैहिस्सलाम सबब बने ना, सजदा नहीं किया आदम को, लिहाजा अल्लाह ताला ने मरदूद करार दिया, हालाँकि उसने हुक्म की नाफरमानी अल्लाह की थी, उसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का क्या रोल था, असल तो अल्लाह की हुकुम की नाफरमानी उसने की थी, लिहाजा अल्लाह ताला ने उसे मर्दूद करार दे दिया। तो शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा, क्या कहा, قال ربي انذرني الى يوم يبعثون, कि अल्लाह तू मुझे मोहलत दे दे क़यामत तक के लिए। قال انك من المنذرين, अल्लाह ताला ने कहा कि जा तुझे मोहलत दे दी गई। ये सूरह आराफ आयत नंबर 14-15, यानी 11 से जो हम शुरू कर रहे हैं तो 25 तक हम जाएंगे। इसी आयत नंबर 14-15 में शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो है मोहलत मांगी, अल्लाह ने कहा जा तुझे मोहलत दे दी। قال فبما اقويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم, शैतान ने कहा कि बस अब तूने मुझे इसके गुमराह किया ना, अब मैं इसके सीधे रास्ते पर बैठा रहूँगा, इब्ने आदम के सीधे रास्ते पर मैं बैठा रहूँगा। ثم لاتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين, बताइए ऐसी मखलूक नहीं है शैतान, इसने अल्लाह ताला से वादा किया है, अल्लाह को चैलेंज किया है,
कि मैं तेरे बंदों के आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, हर एतबार से आऊँगा, उनको बहकाऊँगा, उनको गुमराह करूँगा। और आगे क्या फरमाया अल्लाह ताला को, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, कि तू अपने अक्सर बंदों को नाशुकरा पाएगा। अल्लाह ताला से कहता है कि तू अपने अक्सर बंदों को नाशुकरा पाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया, क्या कहा अल्लाह ताला ने, फखरुज मिनहा मदमूमन मदहूरा, लमन तबिअका मिनहुम लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमईन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तू यहाँ से जलील व खार होकर के निकल जा, चल भाग जा यहाँ से। हाँ, और जो शख्स तेरा बनेगा, यानी जो शख्स तेरे साथ होगा, तेरा कहना मानेगा, मैं ज़रूर भी ज़रूर उससे जहन्नम को भर दूंगा। अल्लाह ताला ने कहा कि जो शैतान की पैरवी करेगा, शैतान की इत्तबा करेगा, शैतान का चेला बन करके रहेगा, मैं ऐसे शख्स से जहन्नम को भर दूंगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शैतान को जो है मरदूद करार दिया, शैतान को अपने यहाँ से धुतकार दिया। यहाँ तक ये वाकया मुकम्मल होता है कि हज़रत आदम और जो शैतान का सजदे का जो मामला है, यहाँ तक मुकम्मल होता है। शैतान जो है मर्दूद करार पाता है और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको यहाँ से धुतकार देता है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल करता है, और वक्त है हज़रत हव्वा की पैदाइश का। देखिए, हज़रत हव्वा की पैदाइश कब हुई, जन्नत में हुई या जन्नत में दाखिले से पहले हुई या जन्नत में जाने के बाद हुई, इसकी तफसील हमने क़िससुल अंबिया में, जब हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर बात की थी, उसमें हमने मुख्तसर उसकी तफसील ज़िक्र की है। चूँकि हमारा मौजू सीरत था उस वक्त भी, और आज भी हमारा मौजू सीरत है, तो इस पर हम ज़्यादा गुफ्तगु नहीं करेंगे। बस अल्लाह ताला ने जो ज़िक्र किया, उन अल्फाज़ों से ये पता चलता है कि जब हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, उस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में मौजूद थे। अल्लाह ताला ने सूरह निसा आयत नंबर 1 में कहा, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुमुल लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा वख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा लियस्कुना इलैहा खलक़ मिन्हा ज़ौजहा وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا। اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے لوگو, अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया है, एक जान से तुम्हें पैदा किया, और उसी से उसकी बीवी को भी पैदा किया, और इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फैला दी। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला से डरो जिसके नाम पर तुम एक दूसरे से मांगते हो, और रिश्ते नाते तोड़ने से बचो। और आगे अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला तुम पर जो है निगहबान है, इन अल्लाह का अलैकुम रकीब, अल्लाह ताला तुम पर जो है निगहबान है। लिहाजा अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला ने इंसानों को एक जान से पैदा किया, और उसी से उनकी बीवी यानी हज़रत आदम अली सलाम ही से हज़रत हव्वा को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया। और इसी का जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो सही बुखारी की रिवायत है हदीस नंबर 331 में, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का जिक्र किया कि जो है अल्लाह इस्तौसु बिन्निसा फइन्नल मरअता खुलिकत मिन ज़िलइन व इन अअवजा शैउन फि ज़िलइ अअलाहु फइन ज़हबता तुक़ीमुहु कसरतहु व इन तरकतहु लम यज़ल अअवज फस्तौसु बिन्निसा। वो जो रिवायत है ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हें औरतों के ताल्लुक से वसीयत करता हूँ, अल्लाह ताला ने औरत को इंसान की फसली से पैदा किया है, वो भी ऊपर वाली फसली से जो टेढ़ी होती है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर तुम उसे सीधा करने जाओगे कसरता हो, तुम उसे तोड़ दोगे, यानी इंसान अगर औरत को सीधा करने जाएगा तो उसे तलाक दे बैठेगा। तो अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसको सीधी करने जाओगे तो तोड़ दोगे, और अगर उसको वैसे ही छोड़े रखोगे तो वो टेढ़ी ही रहेगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं तुम्हें औरतों के ताल्लुक से वसीयत करता हूँ, नसीहत करता हूँ। लिहाजा इस हदीस से हमें ये बात पता चलती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत हव्वा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ऊपर वाली फिसली से जो टेढ़ी होती है, उससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। और आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल आराफ़ 189 में फरमाया, हुवल लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन वजअल मिन्हा ज़ौजहा लियस्कुना इलैहा, कि अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ऐसा है जिसने तुम्हें एक तने वाहिद से पैदा किया, और उससे उसका जोड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया ताकि वो उससे जो है अनुसियत हासिल करे, सुकून हासिल करे। जैसे कि मैंने आपको जिक्र किया था कि कुरानी दलाइल को देख करके ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अली सलाम के जन्नत में दाखिले से पहले पैदा किया था, यानी हजरत आदम की हजरत हव्वा को पहले पैदा कर दिया जन्नत में दाखिले से, और फिर दोनों को हुक्म दिया कि तुम लोग जन्नत में दाखिल हो जाओ। जैसे कि सूरतुल बकरा आयत नंबर 35 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वइज कुलना या आदम उस्कुन अंत वज़ौजुकल जन्नता वकुला मिन्हा रगदन हैथु शितुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरत फतकुना मिन अज़्ज़ालिमीन। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने कह दिया कि ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो, जहाँ से चाहो बाफरागत खाओ पियो, लेकिन उस दरख्त के करीब ना जाना, वरना जालिमों में से हो जाओगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात उस्कुन अंत वज़ौजुका जन्ना के जिक्र से बाद अल-इल्म ने, बाद मुफस्सिरीन ने इस बात का जिक्र किया है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम पहले पैदा हो गई थी, लेकिन इसके बारे में मुख्तलिफ अक़वाल है, जिसका जिक्र हम जो है क़िससुल अंबिया की सीरीज़ में जो है तफसीली तौर पर कर चुके हैं।
इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल कर दिया और फरमाया कि जन्नत में रहो, जहाँ से चाहो तुम खाओ पियो, लेकिन एक दरख्त है उसके करीब ना जाना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस बात की ताकीद कर दी थी, इंस्ट्रक्शंस दे दिए थे कि वहाँ जाना नहीं, लेकिन उसके बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, जैसे कि मैं और आप जानते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा को बता दिया था कि देखो शैतान ये तुम्हारा दुश्मन है। अल्लाह ताला ने सूरह ताहा आयत नंबर 117 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फ़कुलना या आदमु इन हाज़ा अदुवुन लक व लिज़ौजिका फला यखरुजन्नकुमा मिनल जन्नति फतशका। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ऐ आदम, ये तेरा और तेरी बीवी का खुला दुश्मन है, ये तेरा और तेरी बीवी का दुश्मन है, ख्याल रखना कहीं ऐसा ना हो कि ये तुम दोनों को जो है जन्नत से निकाल दे, हाँ, और फतशका फिर तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले वाज़ेह कर दिया था और जन्नत की नेमतों का तज़किरा भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कर दिया था। अल्लाह जो है अन्ना लकल अल्ला तजुअ फीहा वला तअरा, जहाँ तुम जन्नत में हो वहाँ ना तो तुम्हें जो है भूख, ना तुम भूखे होते हो, ना ही तुम्हारे बदन से कपड़े उतरते हैं। व अन्ना लकल तज़मा फीहा वला तज़हा, ना तो तुम यहाँ पर प्यासे होते हो, ना ही तुम धूप का तुम्हें सामना करना पड़ता है। ये सारी बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम को बता दी थी और फिर कहा था कि वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, सूरह बकरा आयत नंबर सूरतुल आराफ आयत नंबर 19 के मुताबिक फरमाया था कि फला दरख्त के करीब ना जाना वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। लिहाजा अब शैतान चूंकि उसने दुश्मनी की थी हज़रत आदम से, अब वसवसे उसने डालना शुरू किए। फवसवसा लहुमा शैतानु लियुबदिया लहुमा मा वुरिया अन्हुमा मिन सौआतिहिमा वक़ाल मा नहाकुमा रब्बुकुमा अन हाज़िहि शजरति इल्ला अन तकूना मलकैनि अव तकूना मिनल खालिदीन। अब शैतान ने जो है वसवसा डालना शुरू किया इन दोनों को। क्या वसवसे डालना शुरू कर दिया? ताकि इन दोनों की शर्मगाहें खुल जाए, इन्होंने जो लिबास पहना है इनकी शर्मगाह जो छुपी हुई है वो एक दूसरे के पर जाहिर हो जाए, इसलिए शैतान ने इन दोनों के दिल में वसवसे डालना शुरू किए। कहा कि तुम्हें पता है रब अल्लाह ताला ने तुम्हें क्यों रोका है उस दरख्त का फल खाने से? कि कहीं तुम जो है फरिश्ते ना हो जाओ, इसलिए अल्लाह ताला ने रोका है कि कहीं तुम फरिश्ते ना हो जाओ, इसलिए रोका है कि कहीं तुम जन्नत में हमेशा रहने वाले ना हो जाओ। अगर इस दरख्त का फल खा लोगे तो फरिश्ते बन जाओगे, या तो इस जन्नत में हमेशा रहने वाले हो जाओगे। देखिए आप एक बात समझिए, शैतान जो बहका रहा है ना, वो ये कहकर के नहीं बहका रहा कि तुम फल खाओ और अल्लाह की नाफरमानी करो, बल्कि नहीं, बल्कि उनको सरसब्ज बाग दिखा रहा है, अच्छी नुमाइश कर रहा है, अच्छी चीज़ की तरफ दावत दे करके उनको बुराई की तरफ बुला रहा है। लिहाजा शैतान ने बुलाया, और ऐसे ही नहीं बुलाया बल्कि कस्में खाने लगा। सूरतुल आराफ आयत नंबर 21 में अल्लाह ताला ने फरमाया, वक़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन, कि ये फरिश्ते, ये शैतान जो है कस्में खा करके कहता था कि मैं तुम्हारा जो है खैर ख्वाह हूँ, मैं तुम्हारा वेलविशर हूँ, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, लिहाजा कस्में खा करके जो है ये उन लोगों के दिलों में वसवसे डालने लगा। इसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद सूरह ताहा आयत नंबर 120 में भी जिक्र किया, फरमाया, फवसवस इलैहि शैतानु قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى, के शैतान ने हजरत आदम अलैहि सलाम के दिल में वसवसा डाला और कहने लगा कि क्या मैं तुम्हें दायमी जिंदगी का दरख्त ना बताऊं, या ऐसे दरख्त का मैं तुम्हें पता ना बताऊं। हजरत आदम अलैहि सलाम को शैतान जो है इस तरह से वसवसा डालने लगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अल आराफ में फरमाया, फदल्लाहुमा बिगुरूर, शैतान ने उन दोनों को अपने फरेब में ले लिया। फलम्मा ذاق الشجرة बदत लहुमा सौआतुहुमा, कि जैसे ही उन्होंने उस दरख्त के फल को चखा उन दोनों की शर्मगाहें एक दूसरे पर जाहिर हो गई। वतफिका यखसिफान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नत, लिहाजा वो अपनी शर्मगाहों को दरख्त के पत्तों से छुपाने लगे। वनादाहुमा रब्बुहुमा अलम अनहकुमा अन तिल्कुमा शजरति इल्ला अन तकूना मलकैन वतकूना वनादाहुमा रब्बुहुमा अलम अनहकुमा अन तिल्कुमा शजरति वअक़ुल लकुमा इन्न शैताना लकुम अदुव्वुन मुबीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया आसमान से निदा लगा करके कि क्या मैंने तुम्हें नहीं रोका था उस दरख्त के करीब जाने से, उस दरख्त का फल खाने से, और मैंने तुम्हें कह दिया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है शैतान के बहकावे में आ गए, वसवसे में आ गए, और उन्होंने जो है दरख्त के उस फल को खा लिया, उस दरख्त के जन्नत के उस दरख्त के फल को खा लिया। अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ आयत नंबर 27 में फरमाया, या आदम ला यफ्तिनन्नकुम शैतानु कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्नति यन्ज़ु अन्हुमा लिबासहुमा लियुरीहुमा सौआतिहिमा इन्नहु यराकुम हुवा वक़बीलुहु मिन हैथु ला तरौना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हीं बातों का जिक्र किया, इन्ना जअलना शयातीना औलिया लिल्लज़ीना ला युमिनून, सूरतुल आराफ आयत नंबर 27 में, कि इब्ने आदम शैतान कहीं जो है तुम्हें फितरे में न डाल दे जैसे उसने तुम्हारे माँ बाप को जन्नत से निकाल दिया। और इसी तरह की बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में की।
अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि अब शैतान की बातों में आ करके, शैतान के झांसे में फंस करके, शैतान की बातों को कबूल करके, शैतान के हथकंडे में आ करके, जब उन्होंने जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी कर ली, उन्होंने उस दरख्त का फल खा लिया, चख लिया, तो अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से तौबा की। और हज़रत आदम की तौबा का जिक्र अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ़ आयत नंबर 23 में किया, क़ाला रब्बना ज़लमना अनफुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। दोनों ने फरमाया हज़रत आदम और हव्वा ने, क्या है हमारे रब, हमने अपना बड़ा नुकसान किया, हमने अपने ऊपर जुल्म किया, अगर तू हमें माफ़ न करे, हम पर रहम न फरमाए, लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, तो हम खसारा उठाने वालों में से हो जाएंगे। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से सच्ची पक्की तौबा की। अब आप देखें यहाँ पर बाज़ मशहूर रिवायात जो होती है जिसमें लोग कहते हैं कि भाई अल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के अर्श पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा, उसके जो है वसीले से दुआ मांगी, ये बिल्कुल कुरान के ख़िलाफ़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में खुद फरमाया सूरतुल बकरा आयत नंबर 37 में, फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमात, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद हज़रत आदम को कलिमात सिखाए, कहीं देख करके हज़रत आदम ने नहीं पढ़ा, ये सब मौजू मनगढ़ंत रिवायतें हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहीं भी देख करके नहीं पढ़ा, बल्कि अल्लाह ताला ने खुद सिखाया, फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फताब अली, अल्लाह ताला ने कलिमा तौबा की कलिमात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हीं कलिमात के ज़रिए से अपने रब से जो है तौबा की और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम को माफ़ किया। लेकिन साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع للحياة, सूरतुल आराफ़ आयत नंबर 24 में, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अब यहाँ तुम्हारे रहने का कोई मामला नहीं बनता है, अब तुम नीचे उतर जाओ और तुम लोग आपस में जो है एक दूसरों के दुश्मन होंगे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि एक वक्त मुकर्रर तक के लिए ज़मीन में तुम्हारे लिए नफ़ा हासिल करना है। और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون, फरमाया कि तुम्हें वही ज़िंदगी बसर करना है, वही तुम्हें मौत आएगी, वहीं तुम्हें मरना है, और फिर दोबारा वहीं से तुम जिंदे किए जाओगे यानी ज़मीन से। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को और इन लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन पर उतार दिया। अब देखिए इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कितनी मुद्दत तक रहे, जन्नत से निकाले जाने के बाद ज़मीन पर कितनी मुद्दत तक रहे, इन सारी बातों का जिक्र हमने क़िससुल अंबिया की सीरीज़ में कर दिया है, लिहाजा अभी वक्त नहीं है कि हम इसको तफसील से बयान करें, क्योंकि वहाँ पर हमने सिर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तस्किरे को तकरीबन हमने ढाई घंटा वहाँ पर जिक्र किया है, एक डेढ़ ढाई घंटा, दो से ढाई घंटे के करीब हमने जिक्र किया है, क्योंकि दो या ढाई एपिसोड्स हमने उस पर क़िससुल अंबिया में बनाए हैं। अगर आपने हमारी वो सीरीज़ नहीं देखी है क़िससुल अंबिया, तो दवे ऑफ सलफ़िया पर मौजूद है, आप दवे ऑफ सलफ़िया के एडमिन डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को मैसेज करके इंशाल्लाह उनसे उसका एक्सेस और उसका लिंक आप मांग सकते हैं, आपको इंशाल्लाह उस सीरीज़ का लिंक आपको मिल जाएगा, जिससे आप पूरे हमारे क़िससुल अंबिया की सीरीज़ जिसमें 25 अंबिया इकराम का तज़किरा हमने किया है, जिसका ज़िक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में किया है, उन अंबिया का तज़किरा हमने किया है उन एपिसोड्स में, तो आप वहाँ जा करके उन एपिसोड्स को देख सकते हैं, जिसमें तफसील से आपको अंबिया इकराम का तज़किरा और आपकी ज़िंदगी का तज़किरा मिलेगा। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन पर उतार दिया, ज़मीन पर भेजने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को यह भी कह दिया था कि तुम्हारे लिए एक वक्त मुकर्रर तक यहाँ पर रहना है और तुम्हारे लिए खाना पीना है, हाँ तुम्हें मेहनत करनी है, सारी चीज़ें करनी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बता दिया था। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबिल और काबिल का वाकया पेश आता है, जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद सूरतुल माईदा आयत नंबर 27 से 31 में जिक्र किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, वत्लु अलैहिम नबा इब्ने आदम बिलहक इज़ क़र्रबा क़ुर्बाना फ़तक़ुब्बिल मिन अहदिहिमा वलम यतक़ब्बल मिन आख़िरा क़ाल लअक़तुलन्ना क़ाल इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हज़रत आदम के बेटों का तज़किरा जो है ज़िक्र इन्हें करके सुना दीजिए कि दोनों ने अल्लाह के लिए क़ुरबानियाँ पेश की, अल्लाह ताला ने एक की क़ुरबानी को कबूल किया, एक की क़ुरबानी रद्द कर दी गई। अब कुर्बानियाँ क्या थी, कौन सी थी, वो सारी तफसीलात भी हमारी उस सीरीज़ में गुजर चुकी है, लिहाजा मैं आपको, आप जानते ही होंगे, मैं मुख्तसरन आपको जिक्र करता चल रहा हूँ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी जो है दोनों की में से एक की कुर्बानी को कबूल किया, एक की कुर्बानी को कबूल नहीं किया। एक ने कहा लाख्तुलन्नक, जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई थी, उसने उस शख्स से कहा जिसकी कुर्बानी कबूल हुई थी कि मैं तुझे कत्ल करूँगा, उसने कहा अल्लाह ताला मुत्तकीन ही की कुर्बानी को कबूल करता है। आगे अल्लाह फरमाया, उसने कहा कि तू मुझे मारना चाहता है तो मुझे मार ले, मैं तुझे मारने के लिए हाथ नहीं बढ़ाऊंगा, इसलिए कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो है डरता हूँ। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे फरमाया, इन्नी उरीदु अन तबू अबी इस्मी व इस्मी का फतकुना मिन अस्हाबिन नार व ज़ालिका जज़ाउल ज़ालिमीन, मैं तो चाहता हूँ कि मेरा गुनाह जो है और अपने गुनाह को अपने सर पर रख ले तू, यानी उस भाई ने जिसकी कुर्बानी कबूल हुई थी, जो नेक था सालेह था, उसने अपने जो है दूसरे भाई से कहा जो कत्ल करना चाहता था कि तू कत्ल कर दे मुझे, मेरा और
तेरा अपना दोनों गुनाह तेरे सर पर होगा, और जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है जालिमों का बदला यही है कि उसका बदला दोजख है। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया फतवअत लहु नफ्सुहु क़त्ल अख़ीही फ़क़त्लहु फ़अस्बह मिनल ख़ासिरीन, बस उसने अपने भाई को कत्ल कर दिया और वह खसारा उठाने वालों में से हो गया। लिहाजा जब इसने अपने भाई को कत्ल कर दिया तो अब उसकी लाश का उसकी नाश का क्या करना इसे नहीं समझ में आ रहा था, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह मायदा आयत नंबर 31 में कि फबअसल्लाहु गुराबन यबहथु फिल अर्ध लियुरियहु कैफ युवारी सौअताखी قال يا ويلتا اعجزت ان اكون مثل هذا الغراب فوارث سوتاخي فاصبح من النادمين। اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ جب پریشان تھا ناش کو لے کر کہ اللہ تعالی نے کوے کو بھیجا، وہ کوا آیا اور زمین کھود کر کے بتانے لگا کہ یہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے گا، تو جب اس نے اس کوے کو دیکھا تو فرمایا قال يا ويلتا اعجزت ان اكون مثل هذا الغراب فوارث سوتاخي، کہ میں اس کوے سے بھی زیادہ گئے گزرا ہو گیا ہوں کہ میں اس کوے جیسا کرتا اپنے بھائی کی لاش کو چھپانے کے لیے، لہذا اس نے کہا اللہ رب العالمین نے فرمایا فاصبح من النادمين، پس وہ شرمندہ हुआ और उसने अपने भाई को वैसे ही जो है दफन कर दिया। और याद रखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सबसे पहला कत्ल था जो इस हुए जमीन पर हुआ, अब कयामत तक जितने कत्ल होंगे उन सब का गुनाह उन सब का हिस्सा जो है काबिल को पहुंचेगा। काबिल जिसने कत्ल किया था, देखिए आमतौर पर लोग कंफ्यूज होते हैं कत्ल किसने किया था किसको किया था काबिल और हाबिल में, तो आप याद रखें कत्ल ये कौफ से आता है कौफ कत्ल, तो काबिल भी कौफ से आता है, जो कत्ल कातिल है वही काबिल है, जो कातिल है वही काबिल है, यानी काफ से कत्ल है और काफ से काबिल है, और किसको कत्ल किया गया था तो उसके मुकाबले में हाबिल को कत्ल किया गया था। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इस पर भी जो है इसका गुनाह होगा। ये जो है रिवायत सही मुस्लिम की है हदीस नंबर 71। यहाँ पर ये दोनों भाइयों का तस्किरा भी मुकम्मल होता है और इन दोनों भाइयों को का जो है वाक़या और तस्किरा यहाँ पर मुकम्मल होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इन दोनों बेटों का वाक़या सूरतुल माईदा में इस तौर पर जिक्र किया है। तो ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों हाबिल और काबिल का वाक़या था। आइए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात देख लेते हैं और फिर उसके बाद इस वाक़े से हासिल होने वाले दुरूस व इबर की तरफ जो है रोशनी डालेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात, जैसे कि वो मशहूर रिवायत सुनन तिर्मिज़ी की आप लोग जानते हैं, जिस सुनन तिर्मिज़ी हदीस नंबर 336 से अल्लामा अल्बानी ने इस रिवायत को सही करार दिया है कि हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में अपनी रूह फूंकी तो फ़ातसा, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, फिर रब्बुल आलमीन ने यरहमुकल्लाह कहा, और फिर वो जो सारा तफसीली वाक़या है, फिर वो फरिश्तों के पास गए सलाम किया उन्होंने जवाब दिया और वो सारे जिक्र है। फिर उसी में इस बात का भी जिक्र है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को पैदा किया गया, उसमें एक चेहरे वाला था रोशन चेहरे वाला था हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम ने पूछा ये कौन है, तो उन्हें बताया गया कि ये तेरी औलाद में से दाऊद है और हमने इसकी उम्र 40 लिख दी अल्लाह ताला ने कहा, तो हज़रत आदम ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी उम्र बढ़ा दीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा नहीं उम्र तो लिखी जा चुकी है 40 साल हज़रत दाऊद की, कहा कि मेरी उम्र में से 60 साल उन्हें दे दीजिए, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र में से 60 साल हज़रत दाऊद को दे दिए गए। और जब हज़रत दाऊद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आया और जब फरिश्ते उनकी रूह कब्ज़ करने आए तो फरिश्तों से उन्होंने कहा कि अभी तो मेरी उम्र में 60 साल बाकी है, मेरी उम्र तो 1000 साल की थी ना, अभी तो 940 साल ही हुए हैं, अभी तो 60 साल मेरी उम्र के बाकी है, लिहाजा फरिश्तों ने कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आपने अपनी उम्र के 60 साल जो है अपने बेटे दाऊद को आपने दे दिए थे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फ़नसी ज़ुर्रियतहु, उनकी औलाद भी भूल जाती है, लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए थे, उसी का नतीजा है कि आज हम लोग भी भूल जाते हैं। ये था हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का वाक़या, और जैसे कि आप जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस रिवायत के मुताबिक कि इन मिन अफ़ज़ली अय्यामिकुम यौमल जुमा, कि तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है, फ़ीही खुलिक़ा आदम, इसलिए कि उस दिन आदम को पैदा किया गया, वक़ुबिदा मिन्हा, और उसी दिन वफ़ीही क़ुबिदा, और उसी दिन जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ की गई, यानी जुमा ही के दिन आपको पैदा किया गया था और हज़रत आदम की वफ़ात भी जुमा ही के दिन हुई। ये रिवायत सुनन नबी दाऊद की हदीस नंबर 1047 अल्लामा अल्बानी ने इस रिवायत को सही करार दिया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की देखिए दफन कहाँ हुए ये भी नामालूम है, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की का इंतकाल और उनका दफन भी नामालूम है, लिहाजा ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम का तस्किरा जो आपकी ज़िंदगी से था मैंने आप लोगों के सामने किया। आइए चंद बातें से हासिल होने वाले दुरूस और इबर और फवाइद की तरफ देख लेते हैं। देखिए एक बात ना इस वाक़े से ये पता चलती है ना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत बालिगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत शान, कि अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसे ही बला मकसद पैदा नहीं किया है,
कोई ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने बेमकसद पैदा कर दिया है इस दुनिया को इन इंसानों को, नहीं, बल्कि एक ख़ास मकसद के तहत अल्लाह ताला ने पैदा किया। इसीलिए फरिश्तों से कहा ना इन्नी आलमु मा ला तालमून, कि मैं जो जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। और वो मकसद क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत, उसकी बंदगी, हाँ उसको याद करना। दुनिया की हर मखलूक अपना मकसद याद रखती है, लेकिन अपना मकसद अगर किसी ने भुला दिया है तो वही इंसान। अल्लाह ताला ने फरमाया वा इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दी, कि इस दुनिया में जो भी चीज़ें हैं वो अल्लाह की तस्बीह बयान करती है, वो अपने मकसद को जानती है, पहचानती है। सिर्फ इंसान है जो अपने मकसद को नहीं जानता, जो अपने मकसद को नहीं पहचानता, वो अपने मकसद को भुला बैठा है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत बालिगा का पता चलता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को एक ख़ास मकसद के तहत पैदा किया है। और इसी तरह से एक और बात ये पता चलती है इस वाक़े से कि अल्लाह ताला ही आसमान और ज़मीन के गैब को जानने वाला है। तआला फरमाया इन्नी आलमु गैब अस्समावाती वल अर्द, कि मैं ही आसमान और ज़मीन के गैब को जानने वाला हूँ। अल्लाह के अलावा कोई आलिमुल गैब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन आलिमुल गैब है। लोग कहते हैं अताई गैब, अताई गैब, अताई गैब कह करके के जो है ऐसे दरवाजे उन लोगों ने खोल दिए कि गोया इंसान अपने आप को भी आलिमुल गैब कह सकता है। भाई जैसे अल्लाह के नबी को हज़रत आदम के ज़रिए से, हज़रत जिब्राइल के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गैब से हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतला किया, तो अल्लाह के नबी ने आपको भी तो मुतला किया ना, आपको भी तो बता दिया ना गैब। यानी जैसे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी को बताया कि कयामत के करीब क्या क्या होने वाला है, चूंकि ये गैब की बातें हैं, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी को बता दिया, अल्लाह के नबी ने हमें बता दिया। तो अगर हज़रत जिब्राइल के बता देने से अल्लाह के नबी आलिमुल गैब हो गए, तो क्या अल्लाह के नबी के बता देने से हम लोग आलिमुल गैब नहीं हो सकते? नऊज़ु बिल्लाह। तो बिल्कुल इस तरह के दरवाजे ना खोलें, बल्कि आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अल्लाह ने खुद कहा इन्नी आलमु गैब अस्समावाती वल अर्द, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही ज़मीन व आसमान के गैब को जानने वाला है। इसी तरह से एक बात ये भी पता चलती है ना कि फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन की वो मखलूक है जो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। लिहाजा जहाँ जहाँ इंसान के लिए फरिश्तों की दुआओं का जिक्र है ना, तो वहाँ आप सोचें कि हमारे लिए ऐसी मखलूक दुआ करती है जो कभी गुनाह नहीं करती, जिससे कभी गलती सरजद नहीं होती, जो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करती। लिहाजा फरिश्ते ऐसी मखलूक है जो अल्लाह की कभी नाफरमानी नहीं करती, क्योंकि फरिश्तों ने कहा ना कि अगर आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऐसी मखलूक क्यों पैदा कर रहा है जो ज़मीन में फसाद मचाए, हाँ नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसुक, के तेरी तस्बीह बयान करने के लिए, तेरी पाकी बयान करने के लिए तो हम हैं ना। यानी फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाकी बयान करते हैं, तकदीस बयान करते हैं, उसकी हमद बयान करते हैं, हाँ, और फरिश्ते जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो है ऐसी मखलूक है जो मासूम अनिल खता है। इसी तरह से इस हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से एक बात हमें ये भी पता चलती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की तख्लीक ज़मीन के हर हिस्से से मिट्टी लेकर के किया है। इसीलिए हम में से बहुत से लोग काले हैं, बहुत से लोग गोरे हैं, बहुत से लोग जो है सुर्ख माइल है, हाँ लाल रंग के हैं। लिहाजा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक जो है तख्लीक की हिकमत थी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने की है। इसीलिए किसी को भी बुरा भला ना कहे, क्योंकि ये अल्लाह की पैदा करता है। भाई अगर आप किसी को काले कह रहे हो तो गोया आप अल्लाह की तख्लीक पर नुक्स निकाल रहे हो, अल्लाह की तख्लीक पर एतराज़ कर रहे हो, जबकि खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा हाँ कि अल्लाह ताला ने ज़मीन के हर हिस्से से मिट्टी लेकर के इंसान को पैदा किया, और वो मिट्टी ही का नतीजा है कि इंसानों में लोग मुख्तलिफ तरह के हैं। अगर आप किसी को बुरा भला कहते हो तो गोया आप इनडायरेक्ट अल्लाह रब्बुल आलमीन की तख्लीक पर एतराज़ कर रहे हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जगह जगह पर कहा वला तनाबज़ू बिल अलकाब, एक दूसरे को बुरे अलकाब से ना पुकारो। सूरतुल हिज्र में अल्लाह ताला ने क्या कहा आयत नंबर 12 में, वला तनाबज़ू बिल अलकाब, कि तुम एक दूसरे को बुरे अलकाब से, बुरे लकबों से ना पुकारो। इसी तरह से जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इस तस्करे से हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हुलिये मुबारक का पता चलता है, आपकी शक्ल व शबाहत का पता चलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 60 हाथ लंबे थे, 60 हाथ 60 हैंड, आप देख लें कितना लंबा होता है। और इंसान जब जन्नत में दाखिल होगा इसी हाइट का होगा, और दुनिया में हाइट अभी छोटी होती हुई आ रही है। इसी तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जुमा के दिन पैदा किए गए, जुमा के दिन जन्नत में दाखिल किए गए, जुमा के दिन जन्नत से निकाले गए, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह भी जुमा ही के दिन कब्ज़ की गई, और वफ़ात भी आपकी जुमा ही के दिन हुई, और क़यामत भी जुमा ही के दिन कायम होगी। इसी तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तस्करे से, आपके वाक़े से एक दर्स हमें ये भी मिलता है कि अल्लाह ताला ने अहद अलस्त हमसे पहले ही ले लिया है। यानी इस बात का इकरार अल्लाह ताला ने पहले ही करवा दिया है कि हम अल्लाह को अपना रब मानते हैं। अल्लाह ताला ने कहा ना अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला, हमने क्या कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन से पूछा कि मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, तो हमने क्या जवाब दिया था, क़ालू बला अल्लाह रब्बुल आलमीन तू ही हमारा रब है। लिहाजा अल्लाह ताला ने अहद अलस्त ले लिया है, अब जो लोग शिर्क कर रहे हैं, कुफ्र कर रहे हैं, गोया वो अपने वादे को तोड़ रहे हैं,
वो अपने वादे को तोड़ रहे हैं, वो अपने वादे से मुखर रहे हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हम ऐसे लोगों में शामिल ना हो और अपने इस वादे को ज़िंदगी भर याद रखें और अल्लाह ताला के साथ कभी भी शिर्क और कुफ्र ना करें। इसी तरह से एक बात का पता ये भी चलता है कि फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, और सजदा करना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फ़ज़ीलत को बताता है, आपके शर्फ को बताता है। अल्लाह ताला ने इंसान को फ़रिश्तों पर फ़ज़ीलत बख्शी, फ़रिश्तों पर शर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बख्शा। ये उमूमी बात है, वरना अगर हम बहस करें कि इंसान अफजल है या फ़रिश्ते अफजल है तो इसमें दोनों तरह की बातें हैं और दोनों तरह पर दलाइल है। बाज़ लोग कहते हैं इंसान अफजल है क्योंकि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाया, बाज़ लोग कहते हैं नहीं फ़रिश्ते अफजल है क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, वो जो एक रिवायत है सही मुस्लिम की जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर में जमा होता है तो अल्लाह ताला उनका जिक्र, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उनका जिक्र उनसे ऊंच अच्छी मखलूक में करता है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को अच्छी मखलूक कहा है। तो इस तरह के इख्तिलाफात हैं, वक्त नहीं है कि मैं उसका तज़किरा करूँ। उमूमी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर को जो है फरिश्तों पर फजीलत बख्शी और हज़रत आदम को सजदा करने के लिए कहा। और फजीलत किस बुनियाद पर बख्शी? इल्म की बुनियाद पर। इल्म की अहमियत और फजीलत आप देखिए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्म सिखाया और उसके बाद फरिश्तों पर जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की अहमियत को जाहिर किया। हाँ, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फ़ज़ीलत को फरिश्तों पर इल्म के ज़रिए से जाहिर किया। फरिश्तों से पूछा पहले तुम इन लोगों के नाम बताओ, इन चीज़ों के नाम बताओ, फरिश्ते नहीं बता पाए। हज़रत आदम से कहा कि तुम नाम बता दो, हज़रत आदम ने नाम बता दिया, लिहाजा फरिश्तों पर आपको फ़ज़ीलत बख्शी गई। लिहाजा फरिश्तों ने आपको सजदा किया हज़रत आदम को, इससे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फ़ज़ीलत का पता चलता है और जो है इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों पर बरतरी अता की। इसी तरह से एक बात का पता ये चलता है कि शैतान ने सजदे से इनकार कर दिया। अब ये शैतान इब्तिदा से इंसान का दुश्मन है, आप हमेशा याद रखें इंसान और शैतान की ये दुश्मनी अज़ल से चली आ रही है और अबद तक रहेगी। यानी इब्तिदा ही से, इंसान की पैदाइश ही से शैतान इंसान का दुश्मन है और वो इंसान को गुमराह करना चाहता है, इंसान से जलता है, हसद करता है। शैतान ने हज़रत आदम से हसद किया ना, हाँ, और जो है उनको सजदा करने से इनकार कर दिया और अल्लाह के सामने दलाइल पेश करने लगा। कहा कि अना खैरुम मिन खलक़तहु मिन नारी व खलक़तनी मिन नारी व खलक़तहु मिन तीन, कि मैं उससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया, उसे मिट्टी से पैदा किया। लिहाजा अल्लाह के सामने आर्ग्यूमेंट करने लगा, अल्लाह के अहकाम पर अमल करने के बजाय उसमें चूँ चरा करने लगा। अल्लाह ताला ने उसको भगा दिया, चलो निकल जाओ यहाँ से, मर्दूद हो तुम। लिहाजा इससे एक बात ये भी पता चलती है ना कि जब अहकाम शरीयत आ जाए, किताब व सुन्नत के सही दलाइल आ जाए, तो उसके बाद कोई चूँ चरा नहीं, कोई सवाल नहीं, बस आपको अमल करना है। कुरान से साबित हो जाए, सलफ के मनहज पर अहादीस से साबित हो जाए, सही रिवायत से कोई भी अमल, तो आपको बग़ैर चूँ चरा के, बग़ैर सवाल व जवाब किए कि उस पर अमल करना है। शैतान की तरह बस उसमें जो है आप उंगलियां ना करते घूमे, बिल्कुल शरीयत ने इससे मना किया है। लिहाजा शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की, शैतान मर्दूद करार पाया। शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया अल्लाह के कहने पर, अल्लाह ताला ने उसे मर्दूद करार दिया। आप सोचें कि शैतान एक सजदा करने की वजह से अल्लाह के यहाँ मर्दूद करार पाया, आज हम हज़ारों सजदे छोड़े हुए, हमारा क्या हाल होगा। लिहाजा हमें चाहिए कि हम ज़रूर भी ज़रूर नमाजों की पाबंदी करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो है हम सजदे करें। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब लिबास अल्लाह ताला ने दिया, तो अल्लाह ताला ने क्या बयान किया कि शैतान चाहता था कि उनका वो लिबास उतार दे, उनका वो लिबास उतार दे और उन पर एक दूसरे की शर्मगाहों को जाहिर कर दे। यानी अल्लाह ताला ने इस आयत में यह बताया ना कि लिबास किस लिए होता है, जिस्म छुपाने के लिए, जिस्म को जाहिर करने के लिए नहीं। आज देखिए हमारे यहाँ नौजवान लड़के लड़कियाँ जिस तरह का लिबास पहनते हैं, गोया उससे जिस्म जाहिर होता है, उससे जिस्म दिखता है, और ये दिखाना कौन चाहता है? ये शैतान चाहता है, ये शैतान इंसान का जिस्म दिखाना चाहता है। इसीलिए वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से जो है गुनाह करवा रहा था, आपसे गलती करवा रहा था, ताकि उन दोनों के आज़ाए जिस्म एक दूसरे पर जाहिर हो जाए, जिसको उन्होंने अपने लिबास के ज़रिए से छुपाया हुआ था। तो जब उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी कर ली, उनसे गलती हो गई, तो उन दोनों के जिस्म एक दूसरे पर जाहिर हो गए। फबदत लहुमा सौआतुहुमा, तो जो चीज़ उन्होंने छुपाई हुई थी वो उन पर जाहिर हो गई। वतफ़िका यख़सिफ़ानि अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नत, अल्लाह ताला ने कहा कि वो दरख्त के पत्तों को लेकर के अपने आप को छुपाने लगे, ढांकने लगे। इससे एक बात ये भी पता चलती है ना कि हया शर्म ये इंसान की फितरत में है, हया और शर्म ये इंसानी फितरत में है। अब जो लोग बेशर्म हो जाए, बेहया हो जाए, तो वह अपनी फितरत से हट गए।
तो अपनी फितरत से हट गए, वरना इंसान की फितरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शर्म व हया रखा है। इसीलिए ना जब हजरत आदम और हव्वा के जिस्म से कपड़े जाहिर हो गए, जिस्म उनका जाहिर हो गया, तो उन लोगों ने अपने आप को दरख्त के पत्तों से छुपाने की कोशिश की। लिहाजा हया और शर्म ये इंसान के अंदर फितरी है। अगर कोई बेहया बेशर्म हो जाता है तो वह अपनी फितरत से हट जा रहा है। और जिस्म का जाहिर करवाना ये शैतान का काम है। और जितने लोग आज जिस्म जाहिर करके घूम रहे हैं छोटे छोटे कपड़ों में, समझिए सारे के सारे ये शैतान के चंगुल में फंसे हुए हैं, ये शैतान की जाल में फंसे हुए हैं, और शैतान इनसे उनका जिस्म जाहिर करवा रहा है। जबकि एक मुसलमान एक मोमिन अपने जिस्म को छुपाता है, अपने जिस्म को जो है वो जाहिर नहीं करता। लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम जो है इस तरह न बने और अपने जिस्म को छुपाने वाले बने। और आप देखें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, जो है गलती सरजद हुई, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से तौबा की, अल्लाह से माफ़ी मांगा, फरमाया रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, कि अल्लाह ताला हमने अपने नफ्सों पर ज़ुल्म किया, हमसे गलती सरजद हुई, ख़ता सरजद हुई, अगर तो हमें माफ़ ना करें, हम पर रहम ना करें, तो हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गलती पर नदामत और शर्मिंदगी थी। हम औलाद आदम हैं, हमें भी अपनी गलतियों पर नदामत और शर्मिंदगी होनी चाहिए। शैतान की तरह हम अकड़ करके ना खड़े रहे गलती करके भी, अना खैरुम मिन, मैं इससे बेहतर हूं कह करके, नहीं, हम अपनी गलती पर नादिम हो, शर्मिंदा हो, अल्लाह ताला से माफी मांगे, अल्लाह ताला जरूर भी जरूर माफ करेगा। जैसे उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माफ किया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दरगुजर किया, वैसे अल्लाह ताला हमें भी माफ करेगा। और हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब तौबा करें तो सच्ची पक्की तौबा करें, सच्ची पक्की माफी मांगे, जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मांगा। इसी तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से तस्किरे से एक दर्स हमें ये भी मिलता है कि हसद की कितनी बड़ी, कितना बड़ा जो है लानत है हसद, और कितना बड़ा ये काम अंजाम दे सकता है। हसद ने भाई भाई को आपस में लड़वाया, हसद ने एक भाई का दूसरे भाई से कत्ल करवाया। हज़रत आदम के दोनों बेटे हाबिल और काबिल, काबिल ने हाबिल से हसद किया उसकी क़ुरबानी कबूल होने की वजह से, और ख़ुद महसूद रहा, है ना, तो उसने जो है हाबिल को कत्ल कर दिया। और अब एक बात समझे, दुनिया में जितने गुनाह हैं ना, सब में लज्जत है, सब गुनाहों में लज्जत है। आप देखें मज़ा है एक तरह का गुनाहों में। इंसान सॉन्ग सुनता है, गाने सुनता है, मज़ा है। इंसान शराब पीता है, मज़ा है। इंसान सिगरेट पीता है, मज़ा है। लिहाजा दुनिया के हर गुनाह में मज़ा है, लेकिन हसद एक ऐसा गुनाह है जो बेलज्जत है, जिसमें कोई मज़ा नहीं है। उल्टा इंसान अपने आप को उसमें जलाता है, अपने आप को खपाता है, अपने आप को नुकसान पहुंचाता है। लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे ने दूसरे बेटे से हसद किया, और हसद ही की वजह से उसने अपने भाई का कत्ल किया। और ये इस रूए ज़मीन पर सबसे पहला कत्ल था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे ने किया। और जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है ना, मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतन हसनतन, जो किसी दीन में किसी नए चीज़ को रवा रखे, यानी किसी मरी हुई सुन्नत को वो दोबारा ज़िंदा करे और वो उस पर जारी रखे, और जो लोग उस पर अमल करेंगे उसका भी उसको अजर मिलेगा, और कोई बुरी चीज़ जारी कर दे तो उसका गुनाह भी उस पर होगा। यानी जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे ने काबिल ने हाबिल को कत्ल किया, तो अब कयामत तक जितने कत्ल होते रहेंगे उन सब का गुनाह उस पर जाता रहेगा, उसको भी उसका हिस्सा जाएगा। लिहाजा जो कोई किसी बुराई की बुनियाद डालेगा, जब तक के लोग उस बुराई को करते रहेंगे, उस शख्स को भी उन बुराइयों का गुनाह जो है मिलता रहेगा। लिहाजा एक भाई ने दूसरे भाई को कत्ल किया, और ये हसद की बुनियाद पर था, ये जो है दुनिया का सबसे पहला कत्ल था, और ये हसद इतने बड़े बड़े जो है कारनामे कर दिखाता है। और इसी तरह से एक और बात जो इस वाक़े से हमें पता चलती है वो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जानवरों को भी एक तरह का शऊर दे रखा है। कौवे ने आकर के काबिल को बताया ना कि अपने भाई हाबिल की लाश को कैसे छुपाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जानवरों में, परिंदों में, चरिंदों में, हर चीज़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शऊर रखा है, पैदाइश की तख्लीक का मकसद रखा है। जैसे मैंने आयत पढ़ी, अल्लाह ताला ने फरमाया वा इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दी, कि ज़मीन में जितनी भी चीज़ें हैं सब के सब अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया वला किल्ला तफ़क़हू न तस्बीहहुम, लेकिन आप उनकी तस्बीहात को नहीं समझ सकते। तो अल्लाह ताला ने जानवरों को भी जो है शऊर दे रखा है, और इंसान है कि वो अपनी तख्लीक का मकसद नहीं जानता है। अल्लाह ताला ने फरमाया उलाइका कल अनआमी बलहुम अज़ल, ये लोग जो दुनियावी लालच में पड़े हुए हैं, दुनिया में पड़े हुए, अपने मकसद ज़िंदगी को भूल गए हैं, ये जानवरों से भी बदतर है और उससे भी ज़्यादा गए गुजरे, जानवर है और उनसे भी ज़्यादा गए गुजरे हैं। लिहाजा ये चंद बातें थी जो दुरूस वाइबर थे, जो मैं मुझे समझ में आया, मैंने मुख्तसरन आपके सामने रखे। इसके अलावा भी बहुत सारे ढेरों इसमें फ़वाइद है, आप देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह यहीं पर हम आज के हमारे इस स्ट्रीम का, आज के इस हमारे प्रोग्राम का हम इख्तिताम करते हैं हमारी इस क्लास का। और मैं आप लोगों को से गुजारिश करूंगा कि आप लोग ज़रूर भी ज़रूर इसको पढ़ते रहें, याद रखें, और हमारे दीगर जो दुरूस होंगे इंशाल्लाह आप उनको भी अटेंड करें। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे
मुझे और आपको इन बातों को सुनने, समझने और अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, आमीन। मुझे दीजिए इजाज़त, आप अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।